सिपेक्साइम, सिपोडेक्साजाइम, ठीक है। इसके अलावा एजिथ्रोमाइसिन और एमोक्सिलिन, चारों में से कोई सी भी एंटीबायोटिक जो है यहाँ पे दी जा सकती है। तो देखिए हमारे पास यहाँ पे एमोक्सिलिन है। एमोक्सिलिन की बात करें तो ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक होती है। ये ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव दोनों तरह के बैक्टीरिया को किल करने में काम करती है। और इसका उपयोग जो ईयर इन्फेक्शन, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के जो इन्फेक्शन होते हैं उनमें भी किया जाता है, ठीक है, क्योंकि ये एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी की होती है, एंटीबायोटिक होती है, ठीक है। और इसका उपयोग जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के जो इन्फेक्शन होते हैं जैसे खासकर जुकाम, सर्दी, काशी की कंडीशन में सबसे ज़्यादा इसका उपयोग डॉक्टर के द्वारा किया जाता है। और इसकी स्ट्रेंथ की बात करें तो ये 500 mg की स्ट्रेंथ में आती है, ठीक है। ये 600 mg की स्ट्रेंथ में आती है और ये 625 mg में कैल्शियम क्लेविनेट के साथ आती है। एमोक्सिलिन प्लस कैल्शियम क्लेविनेट सोल्ट उसमें ऐड रहता है एडिशनल में, ठीक है। तो इस तरह से इसके डोज की बात कर लें अगर, तो डोज जो है इसका 1 गोली सुबह देनी होती है, 1 गोली शाम को देनी होती है, ठीक है। और पैरासिटामोल